आज मैंने किया रात भर ट्रैक्टर मॉडिफाइड। तो दोस्तों, एक दिन गांव में ट्रैक्टर रेस का आयोजन हुआ। हर साल की तरह इस बार भी मैंने भाग लिया, लेकिन मेरा ट्रैक्टर सबसे पुराना था। सब लोग उसका मजाक उड़ा रहे थे, इस कबाड़ से क्या रेस जीतेगा। लेकिन मैं चुप रहा, क्योंकि मैं रात भर ट्रैक्टर को मॉडिफाइड कर दिया। फिर सुबह में रेस की तरफ निकल गया। थोड़ी देर में रेस की जगह पहुंचा गया। फिर रेस शुरू हुई। सभी के ट्रैक्टर आगे निकल गए और फिर मैंने ऐसा गियर मारा कि सभी के ट्रैक्टर पीछे करके सीधा फिनिश लाइन पर पहुंच गया। सब लोग हैरान रह गए और वहीं उसका पड़ोसी जलन महसूस करते हुए बोला, ये कैसे हुआ? कालू ने मुस्कुराते हुए कहा, भाई, मैंने रात भर ट्रैक्टर में मॉडिफाइड किया। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।